कुछ वार्निंग साइन हैं जब आपको खांसी आ रही है। यूजुअली हम इसे वायरल या किसी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से हम खुद से सेल्फ मेडिकेशन करते हैं। लेकिन कुछ भी हो, अगर ये वार्निंग साइन है तो आप इसे इग्नोर ना करें। खांसी के साथ अगर सांस फूल रही है या आपको लेटने में दिक्कत हो रही है, बीच बीच में खांसते खांसते नींद खुल जा रही है, या खांसते खांसते आपको यूरिन पास हो रहा है और खांसते खांसते सांस फूल रही है, साथ में छाती में दर्द हो रहा है, खांसते के साथ खून की कुछ धब्बे आ रहे हैं बलगम में, खांसी के साथ येलो कलर का बलगम या ग्रीन कलर का बलगम आ रहा है, खांसी के साथ छाती में दर्द और गहरी सांस लेने में छाती में दर्द हो रहा है, खांसी के साथ लगातार बुखार आ जा रहा है जो दवाओं से रिस्पांस नहीं कर रहा है, और सूखी खांसी अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा हो रही है तो अपने चेस्ट फिजिशियन से ज़रूर सलाह लें और इसे इग्नोर न करें।